नमस्कार दर्शक बंधु प्रीतम ज्ञान ओडिया यूट्यूब चैनल रे आपन को स्वागत। आज वीडियो जानिबा वर्षा दिन देहर जत्न केमती नेबे और रोगरू केमती मुक्ति पाइबे। चलंतु आरंभ करिबा। वर्षा दिन रे पागर परिवर्तन हेबा द्वारा विभिन्न प्रकार रोग मध्य देखा जायताय। ग्रीष्म काल रे उत्ताप तापमात्रा परे धरित्री एक नियार पिंडुला हो जायताय, जहा खरा मासर तापमात्रा पर वर्षा ऋतु आगमन होइथाय, जहाँकि उद्भिद जगत प्राणी जगत को शांति आराम देइथाय। ता छड़ा एही ऋतु शरीर को मध्य बहुत सावधान रखिबाक पड़िथाय। बैक्टेरिया जीवाणुर जन्म नेबा पई वर्षार आगमन सबुठारु बढ़िया होइथाय। एही ऋतु आपण जेतिकी सावधान रहिबे सेतिकी रोग ठारू आपण दूरे रहिबे। वर्षा ऋतु जलजनित रोग बहुत देखा जायताय। त्वचा संबंधी रोग मध्य बहुत देखा जायताय। मलेरिया डेंगू टाइफाइड परी रोग गुड़ाक ऋतु देखा जायताय। घर आखपाखरे पानी जमी रहुथिबारु मशा मानकर वंश वृद्धि होइथाय। एही ऋतु रे पोलियो रोग अधिक देखा जायताय। वर्षा दिन रे ड्रेन रे थिबा दूषित पानी पीबा पई व्यवहार करा जायतिबा पाइपलाइन पानी रे पहुंची जायताय, जहा द्वारा हेपाटाइटिस ए, हेपाटाइटिस बी और हेपाटाइटिस सी भाइरस शरीर रे प्रवेश करथाय। साधारण लोके पोलियो रोग को गंभीर भाव में नियंती नाही, प्रथमे झोड़ाफुंगा कर ठीक करने पर चेष्टा करती। पोलियो रोगर लक्षण मलेरिया और डेंगूर लक्षण परी देखा जायताय। वर्षा दिन रे रास्ता कड़े बिक्री होता पकुड़ी किंबा सिंगड़ा भली खाद्य पदार्थ माछी बसिबा द्वारा एते दूषित हो जायथाय जे या खाइबा द्वारा सहजर जीवाणु आम शरीर रे प्रवेश करथांती और आमको रोगर शिकार होबाक पड़िथाय, जहा द्वारा मलेरिया और डेंगू भली रोग सहजर व्यापी थाय। वर्षा दिन रे पानी को फुटेकी पीबा द्वारा अधिक लाभ मिलता, किंतु सबुबेले भी पानी को फुटेकी पीबे नाही। एहा द्वारा सेतरे थिबा खनिज पदार्थ बाहरी जायथाय, जहा आम शरीर को खनिज पदार्थ मिली न थाय। तेणु सबुबेले भी पानी को फुटेकी पीबे नाही। वर्षा दिन रे घरर आखपाखरे पानी जमा रहिबा द्वारा मशा मानक विस्तार पई अधिक सुविधा होइथाय, जहा घरर अपरिष्कार जगह देखि सेठारे रहि जाहांती। सेठारे रोकिया पाइबा पई एकमात्र उपायटी हेला मशारी टांगी सोइबा ओ सोइबा घर आखपाखरे पानी जमा होबा पई देबा नाही। एमिति करिबा द्वारा मशा और रोग ठारू रक्षा पाई परिबा। वर्षा दिन रे आम शरीर अधिकांश समय ओदा रहिथाय, जहा त्वचारे फंगस देखा जायताय। वर्षा दिन रे कपड़ा को किंबा ड्रेस को अधिक दिन पर्यंत पिंधि रहिले इन्फेक्शन होबार चांसेस थाय, जहा कि शरीर कुंडे होइथाय। वर्षा दिन रे कादुअरे पड़िथिबा चपल किंबा कोनसी जिनिस घर भीतर पसांतु नाही। एहा द्वारा कीटाणु आस्थांती। खाइबा पूर्व साबुन रे हाथ धोंतु। बाहर खाद्य पानी ठारू दूरे रुहंतु। गुपचुप चाट चाउमिन और बाहर बिक्री होतिबा मीठा परी खाद्य खाआंतु नाही। घरे तैयारी जिनिस खाआंतु। बहुत समय पर्यंत कोटा जाइतिबा फल को किंबा सालाड को व्यवहार करंतु नाही। वर्षा दिन रे ओदा होइतिबा ड्रेस को बहुत समय पर्यंत पिंधंतु नाही। एक पौष्टिक आहार ग्रहण करंतु। विटामिन सी थिबा फल अधिक परिमाणर खाआंतु। यह शरीर रे रोग प्रतिरोधक शक्ति को मजबूत करथाय। आखपाखर थिबा व्यक्ति को काश किंबा थंडा होतिले तांको ठारू दूरे रुहंतु। एभली नुआ नुआ वीडियो नोटिफिकेशन पाइबा पई हम चैनल टी सब्सक्राइब करंतु। जदि वीडियो टी जदि भलो लागि ताले गोटे लाइक करंतु। जदि कोनोसी प्रश्न तिले तळे कमेंट करिक निश्चय दउंतु। परवर्ती वीडियो देखाइबा। बंदे।